So good morning friends, welcome to Raj Malhotra's IAS. So just give me 1 minute, okay, so that we can start this session. So here we are live, and Imran, good morning. So let's start this session. Let's see what exactly is there for us in today's newspaper. Aaj ke din hamare paas kya khas hai. So 4.34 lakh seniors get vaccinated. This is really good. People are showing some interest in getting vaccinated. Okay. So India, Japan back in new Sri Lanka project. Okay. So we are going to cover this in detail. We will be covering up this thing in detail. It is important for your international relations, GS paper 2, how things are moving ahead. Okay. So we are going to cover all those things here. So usko cover karenge detail mein. So other than that, let's move to the editorial section. So anatomy of spring ceasefire. Now we are going to cover this thing in detail related to India Pakistan. Okay. Survey as policy with ideological overturns. We are going to cover this also. Isko bhi acche se cover karenge. Okay. So myth of a political campus. Again, we are going to cover this, whether politics should be allowed in the campus or not. What are the benefits of it? Recalibrating the relations with the European Union. We are going to cover up this thing again. So these things are related to your international relations, IR. Okay. So we are going to cover all these things. In sari cheezon ko hum log cover karne wale hain. We are going to cover them in detailed discussion. So other than that, if you see nothing much important is there on this particular page, kuch khas nahi hai. So cyber volunteer plan will create a social distrust. Okay, so Ministry of Home Affairs cyber crime volunteers plan to target drop in around 500 person to flag unlawful content on the internet for improvement in cyber crime ecosystem in India. Now this is what government is going to do. Okay. Further, they are going to work on creating the cyber awareness aap karoge, cyber experts ko hire karoge. This is what government is planning to do. So we have to still wait and watch how things move ahead, but cyber crime ko leke government ne seriousness jo hai wo dikha di hai. Okay, so other than that, if you see there is nothing much on this page. Okay, we'll cover this one. Pak has given pension to terrorists, says India. Again, India Pak relationship is in focus now. तो ये बात हम कवर करने वाले हैं. सो एल टी वी, लोकसभा टीवी एंड राज्यसभा टीवी आर नाउ मर्ज्ड अंडर द बैनर ऑफ सांसद टीवी. ओके, सो दिस इज अगेन अ गुड थिंग. ये ऐसा हो रहा है. सो व्हाट्स द बेनिफिट ऑफ दिस मर्जर? इट्स बेसिकली रैशनलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज. ओके, रैशनलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज. आप रैशनलाइज कर रहे हो रिसोर्सेज को. And this is what they are doing. इसको सांसद टीवी बना दिया है. Okay. What's the point if लोकसभा एंड राज्यसभा टीवी आर कम्पीटिंग विद ईच अदर, एक दूसरे के साथ कम्पीट करेंगे तो वो उसका कोई खास बेनिफिट नहीं है. तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी होती है यहाँ पे. ओके, सो इट इज रिलेटेड टू रैशनलाइजेशन. नाउ यू नीड टू अंडरस्टैंड. ओके, सो लेट्स ओके जस्ट गिव मी 1 मिनट. ओके, सो Army to induct 6,000 new light machine guns for the frontline troops. Now this is what government is doing. It is really good that we are focusing on it. हमारी government इसके ऊपर focus कर रही है. ये बहुत अच्छी चीज़ है. Okay, you have to equip your soldiers with the latest weaponry. और ये need of an hour है basically. आपको, आप जो है हमेशा two front situation में deal करोगे और ये problem जो है आप face करोगे. Okay. So this is what government is doing. Army जो है induct कर रही है. It's a good thing. So Himalayan Sero spotted in Assam. Again, this is a good development. You have to keep this thing in mind. Manas Tiger Reserve के आसपास जो है इनको देखा गया है. Okay. So this is the development which is going on and you have to keep a track over it. We are going to cover it. थोड़ा इसको डिटेल में भी देख लेंगे कि what exactly is there for Himalayan Sero. Himalayan Sero क्या exactly हमारे लिए लेके आने वाली है यहाँ पे. ओके, सो इसको थोड़ा सा डिटेल में जानेंगे, देखेंगे क्या है यहाँ पे. एंड अदर देन दैट देयर इज नथिंग मच इम्पॉर्टेंट. कुछ खास नहीं है यहाँ पे. सो लेट्स मूव टू आर इंटरनेशनल पेज नाउ. ओके, सो नेशनल कंसेंसस गवर्नमेंट इज इन द इंटरेस्ट ऑफ नेपाल इंडिया टाइज. नाउ दिस इज व्हाट दे आर सेइंग. सो प्रेजेंटली क्राइसिस इज गोइंग ऑन. नेपाल के अंदर क्राइसिस चल रहा है. ओके, सो वन सोल्यूशन इज दिस, फॉर्म अ नेशनल कंसेंसस गवर्नमेंट. नाउ नेशनल कंसेंसस गवर्नमेंट कैसे बनाओगे? यू ब्रिंग इन ऑल द पार्टीज. ओके,
यू ब्रिंगिंग ऑल द पार्टीज टुगेदर एंड दे विल फॉर्म अ गवर्नमेंट, सारी पार्टीज को साथ लाके एक सरकार बना दो, दिस इज वॉट दे आर सेइंग। ओके नाउ यू नीड टू अंडरस्टैंड ये इंडिया के इंटरेस्ट में क्यों है, बिकॉज यू नीड टू अंडरस्टैंड यू नीड स्टेबिलिटी एंड अदर देन दैट मधेशीज। ओके सो मधेसी इज अ कम्युनिटी विच इज लिविंग इन नेपाल एंड इंडिया बॉर्डर एंड दे आर सिग्निफिकेंट नंबर्स आर देयर इन नेपाल, सिग्निफिकेंट नंबर्स आर देयर इन इंडिया ऑल्सो। सो वेन एड्रेसिंग दैम वट वॉज द कॉन्ट्रोवर्सी फ्यू ईयर्स बैक, देर वॉज द कॉन्ट्रोवर्सी विच स्टेट्स दैट नेपाल कॉन्स्टिट्यूशन डू नॉट गिव एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन टू मधेशीज, कि नेपाल का कॉन्स्टिट्यूशन मधेशीज को एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन नहीं देता है। ये एक तरीके की चीज जो है पहले निकली हुई थी। नाउ आप इसको अब ठीक कर रहे हो, ये पॉजिटिव डेवलपमेंट है। ओके कि वी आर मूविंग एंड एंड वी आर करेक्टिंग इट, दिस इज गुड। नेपाल जो है एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनाएगा विच विल ऑल्सो हैव रिप्रेजेंटेशन फ्रॉम मधेशीज, और इंडिया के जो कंसर्न्स हैं मधेशीज की रिप्रेजेंटेशन को लेके, दोज कंसर्न्स विल ऑल्सो बी एड्रेस्ड। ओके वो कंसर्न्स भी हमारे एड्रेस हो जाएंगे। सो पाक नीड्स लेजिस्लेशन टू मीट द एफएटीएफ बेंचमार्क, वी विल लुक इनटू दिस, देखेंगे क्या इसको चाहिए यहाँ पे। सो म्यांमार सिक्योरिटी फोर्सेस फायर अपॉन द प्रोटेस्टर्स, सो येस्टरडे देर वॉज वन डेटा विच सेज दैट ओके 20 डेड बिकॉज ऑफ दिस। ओके दिस इज वॉट इज गोइंग ऑन इन म्यांमार एंड थिंग्स आर नॉट गुड। ओके एंड स्पेशली इन इंडियाज केस वी हैव टू बी टाइट लिप्ड, आपको टाइट लिप्ड रहना पड़ेगा, आपको चुप रहना पड़ेगा। ओके बिकॉज यू हैव टू मेंटेन गुड रिलेशन विद बर्मा, आपको म्यांमार के साथ अच्छे रिलेशन बनाने पड़ेंगे, दिस इज वॉट इज गोइंग ऑन। तो आपको चुपचाप पहले तो सहन करना पड़ेगा, आप ओपनली क्रिटिसाइज नहीं कर सकते हो। ओके सो इंडिया का इंटरेस्ट ये चल रहा है। नाउ खाशोगी किलिंग, यूएस टेल्स द सऊदी अरेबिया टू टेक एक्शन, नाउ जर्नलिस्ट वॉज किल्ड। ओके एक जर्नलिस्ट वॉज किल्ड एंड देर आर एप्रीहेंशन सम एलिगेशन दैट मोहम्मद बिन सलमान, ओके ही वॉज हेल्ड टू बी रेस्पॉन्सिबल फॉर इट, मीन्स ही ऑर्डर्ड इट, ही ऑर्डर्ड द किलिंग ऑफ काशोगी। नाउ आई डोंट थिंक सऊदी अरेबिया इज गोइंग टू टेक एनी एक्शन ओवर इट, इसके लिए कुछ बात वो करेंगे। सो लेट्स मूव टू नेक्स्ट पेज। ओके हेयर वी आर गोइंग टू कवर अप प्राइवेट इन्वेस्टमेंट मिसिंग नोट्स द आरबीआई आर्टिकल, आरबीआई आर्टिकल इज पॉइंटिंग आउट समथिंग, वी आर गोइंग टू कवर दैट, इसको कवर करेंगे। अब्बास अहमद गुड मॉर्निंग, मोहित गुड मॉर्निंग। सो एक्सपोर्ट डिप 2.25% आफ्टर राइजिंग फॉर 2 मंथ्स, इम्पोर्ट ग्रो 7%। ओके सो इम्पोर्ट भी हमारा ठीक ठाक ग्रो कर रहा है, एक्सपोर्ट थोड़ा कम हुआ है, बट मोर और लेस इकोनॉमिक एक्टिविटी इज रिवाइविंग इन योर कंट्री, सो इट्स अ पॉजिटिव साइन। तो अगर आप इम्पोर्ट बढ़ा भी रहे हो इट मीन्स दैट देर इज अ डिमांड। ओके कुछ ना किसी चीज की डिमांड है, इकोनॉमिक एक्टिविटी इज पुशिंग अहेड, वो आगे बढ़ रही है। सो ये जो है चीजें अच्छी होती हैं। सो लेट्स मूव टू आर डिटेल्ड डिस्कशन सेक्शन नाउ, इसको डिटेल डिस्कशन में जाते हैं। सो देखते हैं क्या है यहाँ पे हमारे लिए। सो इंडिया जापान बैक इन द श्रीलंका पोर्ट प्रोजेक्ट। ओके नाउ यू मस्ट बी नोइंग इट, फ्यू डेज बैक देर वॉज वन न्यूज दैट श्रीलंका ओके एब्रप्टली यू नो एब्रप्टली डिसमिस द रोल ऑफ इंडिया एंड जापान, इंडिया और जापान के रोल को मिस कर दिया था श्रीलंका ने। देर इज अनदर क्वेश्चन, हाउ इंडियन एंड जैपनीज पार्टनरशिप इज गोइंग टू वर्क हियर। ओके यू नीड टू अंडरस्टैंड, एक तो इंडिया डजेंट हैव मनी, जापान हैज मनी। ओके जापान के पास आएगा मनी, इंडिया इज हैविंग एक्सपीरियंस। ओके इंडिया हैज एक्सपीरियंस, पहले भी हम काम करते रहे हैं। सो दिस इज द टाई अप दैट वी विल यूज जापान्स मनी एंड इंडियाज एक्सपीरियंस फॉर काउंटरिंग द चाइनीज, चाइनीज को यहाँ पे हम काउंटरिंग करेंगे। नाउ यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस पॉइंट, चाइना इज डूइंग चेकबुक डिप्लोमेसी। ओके सो इफ चाइना इज डूइंग चेकबुक डिप्लोमेसी यू हैव टू मैच चाइना विद मनी, आपको पैसे को पैसा काटता है। ओके इफ चाइना चाइना पैसा खर्च कर रहा है तो आपको भी पैसा ही खर्च करना पड़ेगा। अब इफ यू डोंट हैव द मनी देन यू कैन ज्वाइन हैंड विद कंट्री लाइक जापान और आप आगे बढ़ सकते हो। नाउ इट विल बी अ विन विन मॉडल। नाउ दिस इज द श्रीलंका एरिया, देर इज अनदर एरिया वेयर इंडिया एंड जापान कैन ज्वाइन हैंड्स, दैट इज योर अफ्रीका। ओके एंड देर इज अ आइडिया टू ब्रिंग इन द एशिया अफ्रीका ग्रोथ कॉरिडोर, एशिया अफ्रीका ग्रोथ कॉरिडोर। ओके दिस इज द आइडिया एंड इंडिया एंड जापान दे बोथ आर ज्वाइनिंग हैंड्स। इफ यू सी फ्रॉम दैट परस्पेक्टिव श्रीलंका इज इंपॉर्टेंट बिकॉज श्रीलंका पोर्ट कंट्री है और वहां पर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। ओके नाउ
What it is saying, Sri Lanka on Tuesday said it will develop the West Container Terminal at the Colombo port along with India and Japan. So East Container Terminal की जब बात आ गई थी तो India और Japan को बिल्कुल इन्होंने बाहर कर दिया था and the tender was given to a Chinese firm. But now the West Container area, the West Container Terminal, they are saying that Japan and India is going to work on it. Now, what's the reason why Sri Lanka is getting so much friendly with us? Sri Lanka हमारे साथ क्यों इतना friendly हो रहा है? Okay, there is a reason behind it. You need to understand UN Human Rights Council. Okay, now voting is due. यहाँ पे voting होनी है. Voting किसके ऊपर होनी है? Human Rights Violation को लेके. Human Rights Violation. Sri Lanka, there was a civil war in Sri Lanka, okay, which ended in 2009, and after that there were cases which were reported related to human rights violation. Many cases of human rights violation were reported. In that scenario, Sri Lanka was a target. Now voting is going to be conducted in Human Rights Council ki yahan pe voting agar Sri Lanka ke against chali gayi, so actions will be taken against Sri Lanka. So that's why Sri Lanka needs support from India. Okay, so India ke support ki zarurat hai, and that's why they are pointing out, they are now considering India and Japan in that particular project. Okay, this is the reason. And one more great thing, okay, so the stakes that they are offering us, that is equivalent to the Chinese firm. Now East Container Terminal is being, you know, developed by Chinese firm. China ki firm bana rahi hai use. And they have the 85% stake. Same way, India will also, India and Japan collectively, we are also going to get 85% stake. So it's a good deal. Okay. So ye cheez aage badh rahi hai. Now Himalayan Cerro spotted in Assam. Okay. So you have to, you know something about it. So Manas Tiger Reserve, the health is improving in that region. So Himalayan mammal, somewhere between goat and antelope, has been confirmed as a newest creature to be spotted in Assam. Okay, so a couple of nature guides have spotted the Himalayan Cerro, a goat antelope. Ye Manas Tiger Reserve ke andar dekhi gayi hai. So this thing, this information is important for your prelims. Okay, so aapko ye cheez yaad rakhni hai. Now you need to understand, it is a creature which is either goat or antelope. Ya to hiran hai ya fir bakri hai. Okay. So ये ऐसी चीज है. Now animal, a high altitude dweller, usually found 2000 to 4000 meters above the sea level. So ये यहाँ पे मिली है. Now you need to understand, it is a cross between goat and a donkey and a cow and a pig. Okay. So ये एक अजीब सी चीज है. ये ऐसा ये बोल रहे हैं. IUCN status, if you see, IUCN status of this creature is vulnerable. So you need to have an idea about this thing. Other than that, colorful mandarin duck. It has also been spotted. Okay, Mandarin duck आपकी दिब्रू शिखोवा नेशनल पार्क, ये वहां पे स्पॉटेड हुई है. सो यू नीड टू हैव एन आइडिया अबाउट ऑल दीज क्रिएचर्स. अनीता पांडे, गुड मॉर्निंग. सो पार्क हैज गिवन पेंशन टू टेररिस्ट सेज इंडिया. नाउ इंडिया ट्यूजडे, ऑन ट्यूजडे रिट्रेटेड, कश्मीर इज एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ इंडिया. ओके, एंड ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन हैज नो लोकस स्टैंड आई टू रेज मैटर्स रिलेटेड टू रीजन ऑन इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म. Now we are very categorical about it that, okay, we, Kashmir is a part of India. So India's diplomatic team said that Pakistan has been pensioning terrorists. They are, you know, creating terrorist like situation in Kashmir. They are exporting terrorists to Kashmir. This is what we pointed out. And further we pointed out, okay, have a look over the condition of minorities in Pakistan. So Pakistan ke andar unhone bola ki kyun जो माइनॉरिटी का साइज है, क्रिश्चियंस, हिंदू, सिख्स, वो ड्रास्टिकली कम क्यों हो रहा है? व्हाई दे आर श्रिंकिंग? ओके, सो देर आर अदर कम्युनिटीज लाइक अहमदियाज, शियाज, पश्तून, सिंधीज, बलोच, दे हैव बीन सब्जेक्ट टू ड्रैकोनियन ब्लास्फेमी लॉज. क्यों हो रहा है? सो दिस इज व्हाट वी पॉइंटेड आउट. नाउ पाकिस्तान नीड्स लेजिस्लेशन टू मीट FATF. ओके, पाकिस्तान को एक लेजिस्लेशन की जरूरत है FATF के जो रिस्ट्रिक्शंस है उनसे दूर होने के लिए. पाकिस्तान हैव टू मेक फर्दर लेजिस्लेशन ऑन एटलीस्ट टू काउंट्स टू मीट थ्री आउटस्टैंडिंग बेंचमार्क्स ऑफ 27 पॉइंट एक्शन प्लान
ऑन द ग्लोबल मनी लॉन्ड्रिंग एंड टेररिस्ट फंडिंग वॉच डॉग FATF, ओके। सो इन्होंने 27 पॉइंट एक्शन प्लान एक प्रपोज किया था दैट इफ पाकिस्तान वॉन्ट्स टू मूव आउट ऑफ इट देन पाकिस्तान हैव टू फुलफिल दीज कंडीशंस। सो पेरिस बेस्ड फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ओके हैज प्लेस पाकिस्तान ऑन ग्रे लिस्ट। तो ये रखा हुआ है, ठीक है ना, ये आपको समझना पड़ेगा। द न्यू डेडलाइन वॉज सेट बाय वॉच डॉग लास्ट मंथ, एक नई डेडलाइन इन्होंने सेट की है। पाकिस्तान हैज बीन स्क्रैम्बलिंग इन रिसेंट मंथ्स टू अवॉइड being added to the list of countries deemed non-compliant with anti-money laundering। तो पाकिस्तान को नॉन कंप्लायंट कंट्री के तौर पे इन्होंने एक साथ डाल दिया था। सो द डॉन न्यूज़पेपर रिपोर्टेड दैट द गवर्नमेंट विल हैव टू सबमिट एन अपडेटेड रिपोर्ट विद इन अ मंथ टू द FATF ऑन द प्रोग्रेस ऑफ लेजिस्लेशन। ओके, तो पाकिस्तान को लेजिस्लेशन बनाना पड़ेगा, कानून बनाने पड़ेंगे कि क्या उस पर प्रोग्रेस हो रही है। सो द एडिशनल legislation have to cover some weaknesses in existing framework okay that the authorities from taking action including imposing sanctions and apprehending those action on behalf of designated terrorist entities। so basically terrorism ko inko funding jo hai inko band karni padegi, ye cheez yahan pe point out hui hai। now you need to understand private investment missing notes the RBI article। So only private investment is missing in action at the time when all engines of aggregate demand are starting to fire to boost economic growth, okay। So this is what RBI article is pointing out। So observing that there is little doubt today that a recovery based on revival consumption is underway, RBI is recent article said the jury leaned towards such recovery is being slow and short lived, okay। तो ये बात भी बोल रहे हैं कि ये जो रिकवरी हो रही है इकोनॉमी की, ये शॉर्ट लिव हो सकती है, शैलो हो सकती है, ओके। सो आपको इसको और अच्छे से करना है, यू हैव टू स्टिल वेट एंड वॉच। नाउ यू नीड टू अंडरस्टैंड रीकिंडल द एनिमल स्पिरिट, द की टू व्हाट द एपेटाइट ऑफ इन्वेस्टमेंट इज टू रीकिंडल द एनिमल स्पिरिट, अ स्पॉन्टेनियस अर्ज टू एक्शन रादर देन द इनएक्शन एंड नॉट एज द आउटकम ऑफ वेटेड एवरेज ऑफ क्वांटिटेटिव बेनिफिट multiplied by qualitative probabilities। So all engines of aggregate demand are starting to fire, okay। So only private investment is missing in action। So सारे के सारे demand तो बढ़ रहे हैं लेकिन private investment जो है वो आपका कम है, तो इसकी तरफ ध्यान लिया जा रहा है, okay। So the article in RBI's February bulletin further observed that the time is opposite for the private investment to come alive, okay। Fiscal policy with the largest capital expenditure budget ever emphasized on doing business better and has offered to crowd it in, okay। Now government is facilitating it and we are experiencing the V-shaped recovery, hamari V-shaped recovery bhi ho rahi hai, okay। So in those terms if you see we are really moving ahead and further they are saying that credit offtake ki agar hum baat kare to credit जो है कुछ टाइम तक हमारे यहाँ पे अवेलेबल नहीं था। सो बैंक क्रेडिट विच हैड ऑलरेडी स्टार्टेड डिक्रीजिंग इन द फर्स्ट फाइनेंशियल इन द लास्ट फाइनेंशियल ईयर एक्सपीरियंस्ड अ फर्दर सेटबैक इन 2020-2021, ओके। सो पैंडेमिक की वजह से फिर दोबारा आपको सेटबैक हुआ है और ये प्रॉब्लम यहाँ पे आ रही है। बैंक क्रेडिट ग्रोथ जो है वो डीएस्केलेट हो रहा था, ठीक है ना, डीएक्सेलरेट हो रहा था। So we were facing this problem, okay। So let's move into the editorial section। Different from the earlier routine assurance, the new India-Pakistan agreement also diffuses an ugly two-front situation, okay। So there were apprehension that India will have to face the two-front war, तो उससे थोड़ी हमें शांति मिलेगी। In the wake of registering 5100 ceasefire violation in 2020, a gun on either side of line of control in Jammu and Kashmir fell silent on the intervening night of February 24-25, okay। This is what has happened। दोनों ने सोचा है कि अकलबंदी इसमें है कि सीज फायर कर लेते हैं। Now February ceasefire has triggered widespread speculation about its durability, significance, implication and bilateral relation in general। The announcement by the two director generals of military operation came as a surprise to many and yet it underlined the simple fact that all statesmen women recognize while in office countries cannot be run by rhetoric। More so, this announcement is also a recognition in New Delhi and Islamabad that they cannot afford to let violence spiral out of control given its inherently escalatory nature as events in the wake of Pulwama terror attack, okay। So ye baat samne hai। So peace feelers, now notwithstanding the surprise factor in the development, there have been some indications about a possible thaw in relations between the traditional rivals। Pakistan Army Chief Qomar Javed Bajwa stated in February that it is time
to extend hand of peace in all direction, and on the Indian side, Army Chief Manoj Mukund Narwane said around the same time that with our continuous engagement with Pakistan, we will be able to prevail over them, as unsettled border help no one. Okay, so India allowed the use of its airspace by Pakistan Prime Minister Imran Khan's special aircraft to fly to Sri Lanka just a day before ceasefire announcement was made. Okay, so Mr. Khan said, our only dispute is Kashmir and it can only be resolved through dialogue. Clearly two sides were setting the stage for the announcement. So this is how significance of ceasefire. Now this is important. What makes the February ceasefire significant is the fact that the agreement is different from the routine ceasefire. So routine ceasefire se thoda different hai. Okay, the two sides had agreed to uphold the ceasefire agreement when ceasefire violations were on rise. Now अब आपको एक चीज समझनी है कि सीज फायर के फायदे होंगे. देखो शांति कश्मीर में होगी, स्टेबिलिटी आएगी, इट इज इन इंटरेस्ट ऑफ इंडिया ऑल्सो. ओके, सो इन द सेंस देन फेब्रुवरी सीज फायर इज आर्ग्यूबली वन ऑफ द मोस्ट सिग्निफिकेंट मिलिट्री मेजर्स बाय इंडियन पाकिस्तान ओवर 18 ईयर्स, कमिंग इन द वेक ऑफ ओवर 5000 सीज फायर वायोलेशन इन 2020. तो इसीलिए ये बहुत अच्छी चीज है, बहुत ज्यादा सोल्जर्स को नुकसान होता है. फ्रॉम दैट परस्पेक्टिव इट इज रियली अ गुड डील. Now, interestingly, November 2003 ceasefire agreement was also announced in the wake of high-level violence through 2002 and 2003. तो पहले भी इस टाइप का ceasefire हो चुका है, उसका violation यहाँ पे हो गया था. Ceasefire is also significant because this helps Delhi to diffuse what was becoming a growing concern for decision makers in New Delhi, an ugly two-front situation, feeling of being boxed by inimical Pakistan and aggressive China. अब ये two-front situation क्या थी? एक तरफ आपके पाकिस्तान होता, दूसरी तरफ आपके चाइना होता. अब कम से कम पाकिस्तान ठंडा पड़ रहा है, तो टू फ्रंट की सिचुएशन आप अवॉइड कर सकते हो, बट स्टिल आपको प्रिपरेशन जो करनी है वो टू फ्रंट सिचुएशन की ही करनी होगी हमेशा. सो इट इज इजी टू टॉक अबाउट अ टू एंड हाफ फ्रंट सिचुएशन फॉर डोमेस्टिक ग्रैंड स्टैंडिंग, बट डीलिंग विद इट इज नाइदर इजी नॉर प्रैक्टिकल. तो ये प्रॉब्लम है कि हम उसको अच्छे से डील भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि दो फ्रंट की सिचुएशन, दो बड़ी आर्मीज के साथ लड़ना आसान नहीं होता. देन द इंडियन आर्मी हैड टू रीडिप्लॉय फोर्सेस फ्रॉम द वेस्टर्न बॉर्डर विद पाकिस्तान टू द नॉर्दर्न बॉर्डर विद चाइना इज इंडिकेटिव ऑफ सीरियस मटेरियल चैलेंज इट कुड बी थ्रो अप. ओके, सो आपको क्या करना पड़ेगा, पाकिस्तान बॉर्डर से फौज हटा के आपको चाइना बॉर्डर पे लगानी पड़ेगी. द बेस्ट वे टू डील विद द टू फ्रंट चैलेंज इज न्यू दिल्ली कुड हैव रीजन वाज टू डिफ्यूज एटलीस्ट वन फ्रंट. ओके, कि एक फ्रंट को थोड़ा डिफ्यूज कर लो, ये हमारी एक तरीके से भले की बात है. गिवन दैट द बैक चैनल प्रोसेस स्टार्टेड मच बिफोर द रीसेंट इंडिया चाइना डिसएंगेजमेंट ऑन द एलएसी इन न्यू दिल्ली मस्ट हैव डिसाइडेड टू डिफ्यूज द वेस्टर्न चैलेंज फ्रॉम पाकिस्तान फर्स्ट एंड इट वर्क्ड. ओके, तो इंडिया ने ये सोचा हुआ कि पाकिस्तान के साथ पहले जो है शांति कर लेते हैं, चाइना को हम देख लेंगे. सो हिस्ट्री ऑफ इंडिया पाकिस्तान सीज फायर पैक्ट एंड वॉर टर्मिनेशन एग्रीमेंट इज बोथ कॉम्प्लेक्स एंड इंस्ट्रक्टिव. द कराची एग्रीमेंट ऑफ 1949 विच एंडेड द फर्स्ट वॉर बिटवीन द टू न्यूली फॉर्मड कंट्री वॉज अ फर्स्ट सीज फायर एग्रीमेंट बिटवीन द टू कंट्रीज. तो पहला सीज फायर एग्रीमेंट हमने तब किया था. ओके, नाउ यूनाइटेड नेशन मिलिट्री ऑब्जर्वर ग्रुप इन इंडिया एंड पाकिस्तान वॉज मैंडेटेड टू मॉनिटर द सीज फायर. तो इस ग्रुप को मैंडेट दिया गया था कि ये मॉनिटर करेंगे इंडिया और पाकिस्तान के बीच में सीज फायर को. इन 1965 इंडिया पाकिस्तान वॉर ऑल्सो एंडेड इन अ सीज फायर, बट स्टेटस क्वो वॉज रिस्टोर्ड आफ्टर द ताशकंद एग्रीमेंट. ओके, एंड CFL in Kashmir remained unaltered. Okay, तो CFL जो है हमारी वहाँ पे unaltered रही है बिल्कुल भी, जो लड़ाई है वहाँ चल रही है, सीज फायर लाइन जिसे बोलते हैं. However, India-Pakistan War of 1971 would change that. December सीज फायर विच एंडेड the 1971 war was enshrined into Shimla Agreement for the following year. Shimla Agreement के तहत 1971 का वॉर हमारा एंड हुआ था, बट अनलाइक 1965 स्टेटस क्वो वॉज नॉट रिस्टोर्ड बाय Shimla Agreement, अ डिसीजन दैट वुड हैव इंपॉर्टेंट implication on bilateral relations. The Suchetgarh Agreement of 1972 delineated the line of control in Jammu and Kashmir, so which resulted from the ceasefire of December 1971 and thereby remaining the ceasefire line at the LOC. So you should have a clear idea that this was the Suchetgarh Agreement of 1972. तो सुचेतगढ़ एग्रीमेंट के बाद जो है आपकी लाइन ऑफ कंट्रोल बनी है, शिमला एग्रीमेंट के बाद नहीं बनी. शिमला एग्रीमेंट के बाद शांति आई थी. देखो शिमला एग्रीमेंट हुआ था आपका 1971 का वॉर एंड होने के बाद. ओके, तो ये आपको समझना है. उसके बाद 1972 में सुचेतगढ़ एग्रीमेंट हुआ था, बट
दिस टाइम मूव इंडिया नेगोशिएटर्स इंडियन नेगोशिएटर नॉट ओनली चेंज द नोमेनक्लेचर ऑफ इंडिया पाकिस्तान डिवाइडिंग लाइन इन कश्मीर एंड फिजिकल अलाइनमेंट ऑफ द बॉर्डर इन जम्मू एंड कश्मीर बट ऑल्सो मेड यूनाइटेड नेशन जो उनका ग्रुप आया हुआ था प्रेजेंस इन कश्मीर इररेलेवेंट. ओके कि जो मॉनिटरिंग ग्रुप आया था वो इररेलेवेंट होके रह गया. नाउ रिकॉल द यूएन फोर्स वॉज मैंडेटेड टू एनफोर्स सीज फायर ऑन द सीज फायर लाइन बट there was no CFL after 1972 and more so the UN was not even a party in Shimla agreement. तो United Nation का कोई रोल हमने रखा ही नहीं यहाँ पे Shimla agreement के अंदर. okay Karachi agreement में फिर भी रखा था लेकिन यहाँ कुछ नहीं रखा था. so let us cut to the present. 2003 agreement between the DGM was communicated through telephone call between them was a reiteration of December 1971 war termination ceasefire. technically therefore even the February 2021 ceasefire 2 is a reiteration of 1971 ceasefire agreement. okay तो तब जो ceasefire किया था वो हम कर रहे हैं. so a front of intent अब आपको ये देखना है. a ceasefire does not observe itself. it requires a clearly articulated and mutually agreed upon set of rules and norms. कि देखो दोनों का parties जब agree होंगी तभी तो आप ceasefire कर पाओगे. Now, Simla Agreement or the Suchetgarh Agreement do not have those rules either. The Karachi Agreement, on the other hand, has clearly laid down the provisions on how to manage the ceasefire line, which, of course, was overtaken by the LOC. Ironically, therefore, armed forces deployed on either side of the LOC in Kashmir often have to resort to strictures enshrined on the long-defunct Karachi Agreement. तो उसके तहत जो है दोनों फोर्सेस यहां पे ऑपरेट करती हैं. द नीड टू चेंज नाउ द टू डीजीएमओज हैव डिक्लेयर्ड अ जॉइंट सीज फायर द नेक्स्ट लॉजिकल स्टेप इज टू अराइव एट अ सेट ऑफ रूल्स टू गवर्न दैट सीज फायर. भाई किस तरीके से सीज फायर को गवर्न करोगे, क्या फिर दोबारा लड़ना शुरू कर दोगे, ये सवाल हमें पूछना है. द अनरिटन सीज फायर एक्सपीरियंस फ्रॉम द कंफ्लिक्ट जोन अराउंड द वर्ल्ड शो टेंड टू ब्रेक डाउन इजिली एंड ट्रिगर टेंशन इन अदर डोमेन. भी एकदम आसानी से सीज फायर वायोलेशन जो है वो शुरू हो जाती है और आप एक दूसरे के ऊपर गोलियां चलानी शुरू करते हो. सो रिटर्न टू द बैक चैनल. नाउ व्हाट इज ऑल्सो सिग्निफिकेंट टू नोट अबाउट द सीज फायर एग्रीमेंट बिटवीन द टू डीजीएमओज इज this was preceded by weeks, okay, if not months of high level contacts through back channel. ki back channel pe baatein yahan pe chal rahi thi. okay आप मीडिया के सामने बात नहीं करते, पीछे आपस में बात करते हो. फॉर श्योर मेजर एग्रीमेंट्स ऑफ दिस काइंड कैन नॉट बी फाइनलाइज्ड बाय आर्मी ऑफिसर स्पेशली गिवन द विशिएटेड एटमॉस्फेयर सराउंडिंग द इंडिया पाकिस्तान रिलेशंस. मोर क्रूशियली द फैक्ट दैट दिस सीज फायर हैज पॉलिटिकल ब्लेसिंग्स मेक्स इट मोर ड्यूरेबल. ओके इंटरेस्टिंगली 2003 सीज फायर वॉज ऑल्सो प्रिसीडेड बाय डिस्क्रीट पैरेलिज बिटवीन द हेड ऑफ इंटरस्टेट इंटेलिजेंस ऑफ पाकिस्तान एंड रॉ ऑफ इंडिया. तो ये इंटेलिजेंस एजेंसी वाले जो है आपस में बातचीत करके कुछ मामला निपटा लेते हैं. सो इन 2003 सीज फायर एग्रीमेंट लेड टू अ सस्टेन्ड पीरियड ऑफ बैक चैनल टॉक्स ऑन कश्मीर. बाय 2007 हैड ऑलमोस्ट फाइनलाइज्ड अ डील टू रिजोल्व द कंफ्लिक्ट. ओके तो 2007 में कंफ्लिक्ट जो है आपका रिजोल्व भी होने वाला था लेकिन देन केम द मुंबई अटैक. 2001 में आपका जो है मुंबई अटैक हो जाता है एंड ये जो डील है ये वापस बैक ट्रैक हो जाती है. सो मच रिसर्च ऑन 2004 एंड 2007 बैक चैनल टॉक्स शोज हाउ डिस्क्रीट कन्वर्सेशन बिटवीन द हाई लेवल इंटरलोक्यूटर्स अपॉइंटेड बाय द हेड्स ऑफ द गवर्नमेंट वर एबल टू मेक अनप्रेसिडेंटेड प्रोग्रेस ऑन द मदर ऑफ ऑल इंडिया पाकिस्तान कंफ्लिक्ट दैट इज कश्मीर. तो ये मुद्दा रिजोल्व हम करने पड़ेंगे वाले थे. वट इज ऑल्सो एविडेंट फ्रॉम दैट पीरियड इज दैट वन की रीजन वाई सीज फायर एग्रीमेंट हेल्ड अ लीस्ट टिल 2008 was because there was a parallel talks. okay क्यों सीज फायर एग्रीमेंट इतने टाइम तक चला, क्योंकि पैरेलली आप बात कर रहे थे दोनों देश आपस में. सो वाइल वेदर द 2001 सीज फायर एग्रीमेंट वुड प्रॉम्प्ट टॉक्स इन अदर एरियाज इज अनक्लियर. कि क्या हम बाकी एरियाज में भी बात करेंगे उसको लेके अभी क्लैरिटी नहीं है, बट इट्स अ पॉजिटिव स्टेप. ओके नाउ सर्वे हैज पॉलिसी विद आइडियोलॉजिकल ओवरटर्न्स टू से दैट ग्रोथ एंड इनइक्वालिटी कन्वर्ज इन टर्म्स ऑफ देयर इफेक्ट ऑन सोशियो इकोनॉमिक आउटकम इज आउटरेजियस. ओके सो ग्रोथ और इनइक्वालिटी कन्वर्ज होते हैं, ये इसको लेके इन्होंने बात की है. सो इकोनॉमिक सर्वे 2021 डज नॉट सीम टू बी अ पॉलिसी डॉक्यूमेंट डिराइव्ड स्ट्रेट फ्रॉम द एम्पिरिकल डाटा ऑफ द इकोनॉमी. ओके सो इन्होंने पॉइंट आउट किया है कि इकोनॉमिक सर्वे में कुछ गड़बड़ है. ऑन द कंटेरी द सर्वे रिंग्स विद द पॉलिसी पोस्टुलेट्स बेस्ड ऑन स्ट्रॉन्ग आइडियोलॉजिकल ओवरटर्न. कि ये जो इकोनॉमिक सर्वे है बेसिकली उसके अंदर आइडियोलॉजी की झलक नजर आ रही है. अब ये इन्होंने बताया कैसे आइडियोलॉजी इनको दिखी है वो ये बताते हैं. ओके सो फॉलोइंग द कोविड 19 पेंडेमिक इंडिया हैज फॉलन इन टू द वॉर्टेक्स ऑफ वंस इन द सेंचुरी क्राइसिस.
एज द सर्वे फोर्सफुली पुट्स इट इट प्रोजेक्ट्स वी शेप्ड ग्रोथ। ओके, कि एक तो आपके वी शेप्ड ग्रोथ और रिकवरी की यहाँ पे बात कर रहे हैं, एंड इकोनॉमिक सर्वे फॉर एथिकल वेल्थ क्रिएशन बाय कंबाइनिंग इनविजिबल हैंड ऑफ मार्केट एंड द हैंड ऑफ ट्रस्ट। ओके, दिस इज व्हाट दे आर सेइंग। दे आर सेइंग एथिकल आप पैसा बना सकते हो, यू नीड मार्केट इकोनॉमी, ओके, एंड यू नीड हैंड ऑफ ट्रस्ट। गिवन द ग्रेट ट्रूथ दैट ट्रस्ट इज ब्रोकन मोर इन अनइक्वल सोसाइटी, ओके, इट इज अनरियलिस्टिक टू एब्स्ट्रैक्ट फ्रॉम द क्रोनी कैपिटलिज्म एंड करप्शन दैट डोमिनेट द पोलिटिकल सोसाइटी एंड प्रोसीड फ्रॉम देयर टू एथिकल वेल्थ प्रोडक्शन। It is hoped that market-mediated growth will take the country to desirable socio-economic outcome that include not only reducing poverty but also a wide spectrum ranging from infant mortality to mental illness. अब ये सारी समस्या जो है ये हुई है आपके लॉकडाउन की वजह से। A silence on poverty. Now, even so concerned scholars remained confused at the silence of the survey on nature, magnitude of poverty. Which is the multidimensional phenomena of deprivation confounded with much worse pandemic crisis. Now you need to understand, economic survey doesn't point out anything about poverty. कुछ भी उन्होंने poverty के बारे में नहीं बोला है. So graphic picture of migrant families trudging home away from the cities in the wake of lockdown seems forgotten. Okay, कि हम भूल सकते हैं क्या migrant crisis हमारे यहाँ पे हुआ था? Nothing has been mentioned about that. कुछ भी यहाँ पे mention नहीं किया. पॉवर्टी हमारे यहाँ पे डेफिनेटली बढ़ी होगी, प्रॉब्लम इंक्रीज हुई होगी। सो ऑक्सफैम स्टडी, ओके, दे पॉइंटेड आउट दैट व्हाइल इट टुक 9 months फॉर द टॉप 1000 बिलियनियर्स टू रिटर्न टू प्री कोविड टाइम्स, इट विल टेक ओवर अ डिकेड फॉर पुअरेस्ट क्लास टू रिज्यूम नॉर्मेलसी। कि जो बिलियनियर्स हैं उनको तो सिर्फ 9 महीने लगेंगे पुरानी नॉर्मेलसी में आने में, लेकिन जो पुअर हैं दे विल टेक डिकेड, उनको 10 साल लग जाएंगे वापिस आने में। मतलब इंडिया 10 साल पीछे हो चुका है। इंटरेस्टिंगली इंडियाज शॉक एक्सचेंजेस हैव स्केल्ड अनप्रेसिडेंटेड हाइट्स इन मॉकिंग डिसरिगार्ड टू द इनफॉर्मल सेक्टर ऑलरेडी इन डीप डिस्ट्रेस फॉलोइंग द डीमोनेटाइजेशन एपिसोड। Anyone familiar with the vast literature on economic growth and inequality will find the claims of economic survey that unlike in advanced countries in India, economic growth and inequality converge in terms of their effect on socio-economic outcomes. So, ये बात इन्होंने बोली है। Now, because of 44 figures of correlations and regression occupy more than 2/3 of space of chapter, form a scientific base for substantiate the argument. Now, this is what they are saying. Okay. तो ये चीज बोल रहे हैं कि ये रियलिटी नहीं दिखा रहा है, जो आपका इकोनॉमिक सर्वे है वो रियलिटी नहीं दिखा रहा है। इट इज नॉट पॉइंटिंग द ग्राउंड रियलिटी, फॉल्टी कंक्लूजन। ओके, सो कोरस्पॉन्डिंग जो आप कंक्लूड कर रहे हो वो बिल्कुल फॉल्टी है। दिस इज व्हाट दे आर पॉइंटिंग आउट। सो दे आर यू नो सीइंग थिंग्स इन अ लीनियर टर्म्स, इन अ ग्राफिक टर्म्स, बट द थिंग इज दैट योर इकोनॉमिक सर्वे इज फॉल्टी। सच मिसयूज ऑफ स्टैटिस्टिकल टूल इज डेंजरस गेम। कि आप कि एक स्टैटिस्टिकल टूल का मिसयूज कर रहे हो। ओके, सो जे एस मिल फेमसली सेड इन द गवर्नमेंट बाय डिस्कशन, डिस्कशंस आर रेलेवेंट ट्रूथफुल ओनली व्हेन दे आर वेल इन्फॉर्म्ड एंड रिलायबल। बट यहाँ पे द डाटा विच इज प्रोवाइडेड बाय योर इकोनॉमिक सर्वे इज नॉट रिलायबल। दिस इज वट ही इज पॉइंटिंग आउट। ये एक तरीके से ये पॉइंट कर रहे हैं। थॉमस पिकेटी रेफर्ड टू इन द चैप्टर टेल्स अस दैट इनइक्वालिटी इंक्रीज मच मोर शार्पली आफ्टर 1980 इन इंडिया देन इन चाइना। This is conveniently forgotten. तो थॉमस पिकेटी को कैसे हम बोल सकते हैं? उन्होंने बताया कि इंडिया के अंदर बहुत ज्यादा इनइक्वालिटी बढ़ी है। ओके, नाउ लेट्स लुक इन टू द जॉन रॉस, पिकेटी, विल्किंसन, पिकेट, दे आर मैंशनिंग। ओके, पॉवर्टी एलिविएशन थ्रू ग्रोथ मस्ट बी सेंट्रल टू इकोनॉमिक स्ट्रेटजी रादर देन इनइक्वालिटी, बिकॉज इन इंडिया इकोनॉमिक ग्रोथ एंड इनइक्वालिटी कन्वर्ज इन टर्म्स ऑफ देयर इम्पैक्ट ऑन सोशियो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स। तो इनइक्वालिटी और इकोनॉमिक ग्रोथ उनको अलग अलग करके नहीं देख सकते आप। सो रॉल्स ट्रीट्स जस्टिस एज फेयरनेस विच इज बेसिक कोर ऑफ डेमोक्रेटिक ट्रेडिशन ऑफ द वर्ल्ड। सो दिस इज व्हाट रॉल्स इज सेइंग दैट जस्टिस एज फेयरनेस, जस्टिस जो है वो फेयर फेयर होना चाहिए। ओके, सो दिस इज व्हाट दे आर सेइंग। नाउ यू नीड टू अंडरस्टैंड, इंस्टेड ऑफ डिसमिसिंग अ डिस्कशन ऑन पिकेटीज कैपिटल एंड आइडियोलॉजी इन सर्टेन वारंटेड ऑफ 3 valid reasons, It is well documented historical study on inequality which come to striking conclusion that inequality is neither economic or technical but ideological and political. That inequality जो होती है वो ideological होती है और political होती है। India
is elaborately studied. It discusses a wide range of policy issues relevant for the democratic society facing the COVID-19 pandemic, like universal basic income, progressive taxation, carbon emission, property inheritance, universal access to fundamental goods, right, health, education, housing, so on. कि आप इन चीजों के ऊपर फोकस करो. ओके, सो इकोनॉमिक सर्वे हैज ऑल द राइट टू सजेस्ट व्हाट इज व्हाट इट कंसीडर रेलेवेंट, बट डेमोक्रेसी डिमांड्स इन्फॉर्म्ड डिबेट. आपको इन्फॉर्म्ड डिबेट लेके आनी है यहाँ पे, और इकोनॉमिक सर्वे जो है वो डेटा करेक्टली नहीं बता रहा है. दिस इज व्हाट ही इज पॉइंटिंग आउट. ओके, नाउ विल मूव टू नेक्स्ट एडिटोरियल. एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस एंड स्टूडेंट्स कांट बी आइसोलेटेड फ्रॉम द पॉलिटिक्स एंड दे शुड नॉट बी. ओके, सो following the nationwide protest against the citizenship amendment act and proposed national register on citizen, okay, so students ko politics se bahar rakhne ki baat ki ja rahi thi, but kya hum students ko politics se bahar rakh sakte hain, ye aapka sawal hai. So political elite of congress to advise students to depoliticize after independence. Okay, aisa bola gaya tha ki students ko depoliticize politicize hona chahiye. So this is the reality. Now students participating in protest on these campuses are liable to be suspended or dismissed. उनके अगेंस्ट एक्शन भी हो सकता है. फॉलोइंग द अरेस्ट ऑफ क्लाइमेट एक्टिविस्ट दिशा रवि द आइडिया सर्फेस्ड अगेन. रिपोर्ट स्टेटेड दैट पेरेंट्स आर वरीड अबाउट देयर चिल्ड्रन सोशल मीडिया पोस्ट ऑन कंटेंशियस इश्यूज एंड पार्टिसिपेशन इन प्रोटेस्ट. नाउ पेरेंट्स को डर लगने लग जाता है कि उनके बच्चे को कोई नुकसान ना कर दे. ओके, सो पेरेंट्स आर ऑल्सो कंसर्न. नाउ आइडिया ऑफ एजुकेशन. In India, 18 years old are allowed by law to drive car, marry, and in some cases drink. Most important, they are allowed to vote. Ironically, while campaigns are held before every election to increase voter turnout, especially among the youth, young adults are routinely advised to stay away from politics. क्यों ऐसा होता है कि आप लोगों को बोलते हो कि पॉलिटिक्स से दूर रहें? How can they be expected to make an informed choice on ballot box if they are not allowed to express freely? अगर वो अपने आप को फ्रीली एक्सप्रेस नहीं कर पाएंगे, अपनी पॉलिटिकल चॉइसेस नहीं बना पाएंगे, तो कैसे आप बोल सकते हो कि आप एक डेमोक्रेटिक कंट्री हो? ओके, सो मैनी सी स्टूडेंट्स हु फोकस सोलली ऑन एकेडमिक्स आर रोल मॉडल्स, अचीवर्स, गुड सिटीजन. सिटीजन प्रोटेस्टर्स आर रिबेलियस, अनरूली, ब्रिंगिंग देयर इंस्टीट्यूशन इन टू डिसरिप्यूट. तो ये एक अवधारणा है कि पढ़ो लिखो बढ़ोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे बनोगे खराब. ओके, सो दिस इज व्हाट माइंडसेट दैट वी हैव. सो सच कन्वीनियंट कैटेगराइजेशन इग्नोर्स द वेरी पर्पस ऑफ एजुकेशन एंड कंसेप्चुअलाइजेशन ऑफ कैंपस. सो इन टैगोर्स वर्ड एन एजुकेशन इंस्टीट्यूशन शुड नॉट बी अ डेड केज इन विच लिविंग माइंड्स आर फेड विद फूड दैट्स आर्टिफिशियली प्रिपेयर्ड. सो इंस्टीट्यूशंस आर नॉट मेयरली स्पेसेस वेयर नॉलेज इज इम्पार्टेड टू पैसिव रेसिपिएंट. They are spaces where there is debate, discussion, contestation of ideas. So, ये जो educational institutions होते हैं, वहाँ पे आप debate, discussion करते हो, ideas को contest करते हो एक दूसरे को. So, ये critical thinking के लिए important होते हैं. So, these educational institutions are apolitical spaces when administration and curricula, especially in social sciences, are charged by government of the day. Okay. को ये बोलते हैं कि सरकार की ये मंशा रहती है कि इसको आगे ना बढ़ाया जाए. Okay. Now this is a problematic thing. Now we saw this in case of Delhi University dropping A.K. Ramanujam celebrated essay 300 Ramayans, 5 examples and 3 thoughts on translation from the history syllabus in 2011. And in the most recent cases, the CBSE removing 30% of syllabus of students of class 9 to 12, including portion of federalism, citizenship, secularism. Okay. All those things have been removed from the syllabus. It is not participation in protest alone that politicize the youth. It is equally education that are or not imparted. So being apolitical according to the discretionary definition means to not to be interested in politics or connected with the political party. While many citizens fall into this category, it is impossible for us, even the youth, to not have political views. तो ऐसे कैसे आप यूथ को बोल सकते हैं कि वो पॉलिटिकल जो व्यूज है वो बिल्कुल ना रखें? टू इलस्ट्रेट, अ चाइल्ड हु हैज ग्रोन अप नियर अ रिवर इनटू द सीवेज इनटू व्हिच सीवेज इंडस्ट्रियल वेस्ट वाज कंटिन्यूअसली डंपिंग मे ग्रो अप फाइटिंग द क्लीन वाटर. ओके, सो ही मे नॉट बी अ सपोर्टर ऑफ बीजेपी और कांग्रेस और रीजनल पार्टी. हिज नॉलेज ऑफ देयर आइडियोलॉजीज एंड पॉलिसीज मे बी लिमिटेड, बट ही मे स्टिल अटेंड अ प्रोटेस्ट अगेंस्ट द गवर्नमेंट्स इनएबिलिटी टू टैकल द पॉल्यूशन. तो जो भुगतेगा वो तो सरकार के अगेंस्ट प्रोटेस्ट करेगा ही करेगा. ओके, सो लाइक ही मैनी ऑफ अस
हैव व्यूज ऑन हाउ टू टैकल इनइक्वालिटी, व्हाट मॉडल ऑफ डेवलपमेंट इज अप्रोप्रिएट. ओके, तो हर एक स्टूडेंट का ये एक पॉइंट ऑफ व्यू होता है कि क्या मॉडल होना चाहिए, क्या कैसे आप इनइक्वालिटी से लड़ोगे, कहाँ आपके राइट्स जो हैं वॉयलेट हो रहे हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं और इसीलिए जो है स्टूडेंट्स यहाँ पे आके प्रोटेस्ट करते हैं. सो ये आपको समझना है. नाउ यू नीड टू अंडरस्टैंड सोशियो इकोनॉमिक प्रिविलेज इज वाई सम मे नॉट हैव रीजन टू प्रोटेस्ट. इट इज इक्वली द रीजन वाई मैनी कैन अफोर्ड टू स्पीक आउट. सो कुछ प्रिविलेज क्लास होती है वो प्रोटेस्ट नहीं करते हैं, बट देर आर फ्यू जो पॉइंट आउट, जो गरीबों की लिए आवाज उठाते हैं. ओके, देर आर सम वन हु आर रेजिंग देयर वॉइस फॉर द पुअर. नाउ रिजल्ट ऑफ द सस्टेन डिमांड ओवर द ईयर्स अक्रॉस नेशंस, इट इज सस्टेन डिमांड बाय सिटीजन दैट हैव अर्नड अस मैनी ऑफ द प्रीशियस राइट्स वी एंजॉय टूडे, इंक्लूडिंग द 8 आवर वर्क डे, वुमेन्स राइट टू वोट, इक्वल पे. वी ऑल्सो सी अराउंड अस द कॉन्सिक्वेंसिस ऑफ टर्निंग अ ब्लाइंड आई टू सम ऑफ दीज प्रोटेस्ट. रैनी विलेज इन उत्तराखंड विच वॉज द सेंटर ऑफ चिपको मूवमेंट इन 1970 बोर द बर्न्ट ऑफ लैंड स्लाइड एंड किल्ड 62 इन रीजन रिसेंटली. मैनी ऑफ द वुमेन हु लिव इन रेनी नाउ वर चिल्ड्रन वेन दे हग द ट्रीज प्रोटेस्टिंग अगेंस्ट द कॉमर्शियल लॉगिंग. ओके, सो साइंटिस्ट हैव टाइम अगेन क्वेश्चन द मॉडल ऑफ डेवलपमेंट इन द रीजन, इंक्लूडिंग द मैसिव डैम प्रोजेक्ट एंड रैम्पेंट डिफोरेस्टेशन. सो वेन अ गवर्नमेंट पासिस अ लॉ विद लिटल डेलिबरेशन एंड डिस्कशन ऑन द स्टेक होल्डर्स, इट इज बट नेचुरल दैट पीपल मैनी ऑफ हुम इलेक्टेड दैट गवर्नमेंट टू पावर विल प्रोटेस्ट. जब सरकार एक तरीके से बात नहीं सुनती है, बिना डिस्के चीज़ों को डिस्कस किए लागू करवा दिया जाता है, तो एक तरीके से प्रोटेस्ट तो होगा. ओके, दिस इज वॉट दिस एडिटोरियल इज पॉइंटिंग आउट. इन द पास्ट टू इन इट इज द यूथ हु सुपर स्पीयर हेडेड द मूवमेंट. ओके, एंटी हिंदी मूवमेंट के अंदर भी तमिलनाडु के अंदर यूथ ही था. इन इंडिया आर्टिकल 19 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन गारंटी अस द राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड राइट टू असेंबल पीसफुली विदाउट आर्म्स, राइट टू फॉर्म एसोसिएशन, राइट टू प्रोटेस्ट इज द मैनिफेस्टेशन ऑफ दीज राइट्स. तो ये तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि हम लोग जो है प्रोटेस्ट कर सकते हैं. ओके, सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट पार्ट नाउ. नेक्स्ट पोर्शन, रिकैलिब्रेटिंग रिलेशन विद यूरोपियन यूनियन, की यूरोपियन यूनियन के साथ आपको अपने रिलेशंस को रिकैलिब्रेट करना है. सो फॉर्जिंग स्ट्रॉन्गर टाइज विद द रीजन कुड हेल्प इंडिया स्ट्रेंथन द मैन्युफैक्चरिंग एंड रिवाइटलाइज द एक्सपोर्ट. ओके, सो रीजन ग्रुप के साथ हमें अच्छा काम करना है, यूरोपियन यूनियन के साथ अच्छा काम करना है. सो अ सेल्फ रिलायंट इंडिया हाउ एवर कैन नॉट बी इकोनॉमिकली इंसुलर, रियलाइजिंग द विजन ऑफ सेल्फ रिलायंट इंडिया वुड एंटेल लोकलाइजिंग एंड इंक्रीजिंग शेयर ऑफ वैल्यू एडेड अलोंग सप्लाई चेन्स थ्रू इन्वेस्टमेंट एंड फेज वाइज रिडक्शन ऑफ इम्पोर्ट टैरिफ. नाउ दिस इज वॉट दे आर सेइंग. सो आत्मनिर्भर भारत प्रोग्राम एंड बजट 2021-2022 हैव सेट द टोन एंड टेनर फॉर बोल्स्टर सप्लाई चेन एंड अचीव सेल्फ रिलायंस. अ सेल्फ रिलायंस इंडिया हाउ एवर कैन नॉट बी इकोनॉमिकली इंसुलर. सो ये बात आपको समझनी है. आपको बाकी इकोनॉमीज के साथ टाई अप तो करना ही करना पड़ेगा, एंड यूरोपियन यूनियन इज एन इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ इट. ओके, हमारे लिए भी अच्छा है. सो वी हैव टू फेज वाइज रिड्यूस द इम्पोर्ट टैरिफ. ओके, आपको इम्पोर्ट टैरिफ को कम करना पड़ेगा, एंड सो दैट अदर्स कैन डू बिजनेस विद यू. ओके, सो इफ यू आर नॉट ब्रिंगिंग डाउन योर इम्पोर्ट टैरिफ, बाकी लोग भी अपना इम्पोर्ट टैरिफ आपके प्रोडक्ट के लिए नहीं कम करने वाले हैं, ये आपको पता होना चाहिए. सो प्रोडक्ट ग्रेजुएशन अप्लाइज व्हेन एवरेज इम्पोर्ट ऑफ द प्रोडक्ट फ्रॉम अ बेनिफिशरी कंट्री एक्सीड 17.5% ऑफ यूरोप GSP import of the same product. Okay, this is what they have system. So India exports products such as textile, inorganic and organic chemicals, gems, jewelry, iron, steel, base metals, automotives. Okay, so ये सब के सब जो है European Union GSP benefit के बाहर आते हैं, जो भी इंडिया देता है. अब यूरोप जो है कुछ बेनिफिट्स देता है, ओके, कंट्रीज को, स्पेशली अंडर डेवलप्ड कंट्रीज को. सो इंडिया जो प्रोवाइड करता है वो उसके बाहर यहाँ पे आते हैं. नाउ देर इज अ लाइकलीहुड दैट इंडिया माइट ऑल्सो लूज दिस बेनिफिट इन अदर कैटेगरी सच एज अपेरल, रबर, इलेक्ट्रॉनिक आइटम, स्पोर्ट्स गुड और जो बाकी प्रोडक्ट हैं उनके अंदर भी इंडिया जो है ये बेनिफिट जो है लूज कर जाएगा. नाउ इन अपेरल्स इंडियाज एक्सपोर्ट टू यूरोपियन यूनियन वॉज वैल्यूड एट $7 बिलियन इन 2019.
ऑफ विच नियरली 94% वॉज अंडर यूरोपियन यूनियन जीएसपी। ओके, इस बेनिफिट के तहत हम लोग जो है कपड़े इनको देते थे। नाउ टेक्सटाइल इंडस्ट्री इज इंपॉर्टेंट फॉर अस बिकॉज इट्स अ लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री। अगर ये जीएसपी बेनिफिट हमारे यहाँ से जाता है तो डेफिनेटली हमें नुकसान होगा। सो मीन वाइल इंडियाज कॉम्पिटिटर इन अपेरल एक्सपोर्ट सच एज बांग्लादेश वुड कंटिन्यू टू रिसीव टैरिफ बेनिफिट। उनको तो ये टैरिफ बेनिफिट मिलता रहेगा लेकिन हमारा जो है ये बेनिफिट जा सकता है। ओके, सो इन अनदर कॉम्पिटिटर, अनदर कॉम्पिटिटर इज वियतनाम। दे कंक्लूडेड अ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट विद यूरोपियन यूनियन इन 2019 इन लाइट ऑफ डिक्लाइनिंग प्रेफरेंशियल एक्सेस एंड प्लॉजिबल इरोजन ऑफ कॉम्पिटेटिवनेस इन यूरोपियन मार्केट। देर इज क्लियरली अ नीड टू डीपन ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट टाइज विद द रीजन। तो हमें जो है अपने टाइज को यूरोपियन यूनियन के साथ और अच्छा करना है। अप्रोच टू एफटीए। सो इंडियाज नेगोशिएशन ऑन ब्रॉड बेस्ड ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट विच कन्वेंस्ड इन 2007 इट येट टू बी मटीरियलाइज। ओके, क्योंकि हम लोग डिसीजन ले ही नहीं पा रहे हैं। आपका फ्री ट्रेड एग्रीमेंट बचा हुआ अभी तक नहीं हुआ है यूरोपियन यूनियन के साथ। सो इंडिया कॉशियस अप्रोच टू फ्री ट्रेड एग्रीमेंट डिराइव फ्रॉम इट्स पास्ट एक्सपीरियंस ऑफ अनइक्वल एक्सचेंज ऑफ बेनिफिट इन सेवरल एफटीए साइंड बाय द कंट्री। तो हमारा एक्सपीरियंस बहुत खराब रहा है। हमारे जो एफटीएज होते हैं वो अनइक्वल होते हैं। ओके, कंट्रीज को सरप्लस मिल जाता है, इंडिया को नुकसान होता है। देयरफॉर अ थोरो असेसमेंट ऑफ द बेनिफिट फ्रॉम एफटीए फॉर डोमेस्टिक प्रोड्यूसर इज वॉरंटेड विद ड्यू कंसिडरेशन टू द इम्पैक्ट ऑफ सेंसिटिव सेक्टर्स एंड पॉसिबिलिटी ऑफ इंक्लूजन ऑफ सेफ गार्ड्स। ओके, सारी चीजें आपको यहाँ पे रखनी है। सनसेट क्लॉज भी आपको इसमें होने चाहिए कि इस पर्टिकुलर डेट के बाद जो बेनिफिट यूरोप को मिलता है वो नहीं मिलेगा, वो सनसेट बोला जाता है। ओके, सो ये कुछ चीजें हैं। सो चाइना हैज ऑलरेडी नेगोशिएटेड अ कॉम्प्रिहेंसिव एग्रीमेंट ऑन इन्वेस्टमेंट। चाइना तो ऑलरेडी उनके साथ जो है एग्रीमेंट कर रहा है। सो इंडियाज नेगोशिएशन ऑन ब्रॉड बेस्ड ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट विच कमेंस्ड इन 2007 इट येट टू बी मटीरियलाइज। ओके, ये अभी तक हमारा सिस्टम जो है अटका हुआ है। तो आपको सबसे पहले तो इसको ठीक करने की सख्त जरूरत है। दिस इज वॉट वी आर सेइंग, यू हैव टू रिवाइज योर टैरिफ। आपको आपके टैरिफ जो है उसको रिवाइज करना पड़ेगा।